हाँ जी, तो आगे तुम सारे सत श्रीकाल दोस्तों, मैं रिदे तुम देख रहे हो मैंडी रियात यूट्यूब चैनल। जिमें कि दोस्तों थोड़ा पता ही है कि अजक अपने देश के चल रहा है बॉयकॉट चाइना, लोग अपने घर के टीवी तोड़ रहे हैं। या जरा तुम यहाँ टीवी तोड़िया, यह तोड़ के तुम अपना ही नुकसान किया, क्योंकि इस टीवी का तुम ऑलरेडी पैसे पे कर चुके हो तो वह चाइना जा चुके हैं, तो तुम हूँ पैसे खर्च के टीवी भी खरीदा, तो तुम उस टीवी को तोड़ भी दिता, तो अपना ही नुकसान कर लिया। तो नाले यार इन्हों देख के थोड़ा लगता भी इन्हों सैनिकों का शहीद होने का माड़ा जहा भी दुख है, स्कूल के बच्चे लग रहे हैं यार। ये लोग चाइनीज आइटमां नूं इकट्ठा कर रहे हैं, उसनों फोक रहे हैं, उसनों तोड़ रहे हैं। पेट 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 यार आ तां इंटेक्स कंपनी है, ओ भलेओ लोको इंटेक्स तां इंडिया दी कंपनी है। यह वीडियो देख के इंटेक्स भी कहिंदा ते अपने न्यूज चैनल्स वाले बॉयकॉट चाइना स्पॉन्सर्ड बाय वीवो। ते नाले यार आ टीवी ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਅਪੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਚਾਈਨਾ ਦਾ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਵਰਤਣਾ, ਖੁਦ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਆ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਰਹੇ ਲੋਕ ਕਿੱਦਾਂ ਛੱਡਣਗੇ? ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਸਾਥੀਆਂ ਕੋਲ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਹੁਣ ਤੋੜੋਗੇ ਇਹਨੂੰ। ਰਣਜੀਤ ਬਾਵੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਫਲ ਮੋਰਚੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਸ਼ਿਵ ਸੈਨਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਹ ਨਾਲ ਖੜੇ ਅੰਕਲ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਅੰਕਲ ਜੀ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਨੱਕ ਥੱਲੇ ਕਰ ਲਓ ਜਾਂ ਮਾਸਕ ਨੂੰ ਨੱਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਰ ਲਓ। ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮਾਸਕ ਪਾਉਣ ਦਾ? ਅੱਜ ਸ਼ਿਵ ਸੈਨਾ ਪੰਜਾਬ ਨੇ 48 ਘੰਟੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਓਪੋ ਵਿਵੋ ਵਗੈਰਾ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਸਮਾਨ ਦੇ ਐਡ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪੋਸਟਰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੋਰਡ ਫਲੈਕਸ ਲਾਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 48 ਘੰਟੇ 'ਚ ਤਾਰਿਆ ਜਾਵੇ। ਜੇ ਉਹ 48 ਘੰਟੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਤਾਰਦੇ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਿਵ ਸੈਨਿਕਾਂ ਨੂੰ ਆਦੇਸ਼ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਬੋਰਡਾਂ ਨੂੰ ਤੋੜਿਆ ਜਾਵੇ। ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਉਹ ਐਡਵਰਟਾਈਜਮੈਂਟ ਹੋਈ ਆ ਪਹਿਲੇ ਸਟੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਤੋੜਾਂਗੇ। ਅਗਲੇ ਸਟੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕਸ ਮਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਸਰ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸਮਾਨ ਤੁਸੀਂ ਤੋੜਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਬੋਰਡਸ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਫੋਨ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਤੋੜ ਕੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਖਰੀਦਣੀਆਂ ਨੇ, ਉਸਦੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਅਤੇ ਚਾਈਨਾ ਕੋਲ ਉਹ ਪੈਸੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਸਮਾਨ ਤੋੜਨ ਨਾਲ ਇਹ ਬੋਰਡ ਤੋੜਨ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਊਗਾ, ਚਾਈਨਾ ਨੂੰ ਇਸਦਾ ਭੋਰਾ ਵੀ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਲੱਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਉਹੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਹੀ ਦਬਾਅ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੋਈ ਸਰਕਾਰ ਹੀ ਜਦੋਂ ਸਮਾਨ ਨੂੰ ਖੁੱਲ ਦੇ ਰਹੀ ਆ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦੀ, ਅਤੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਸਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਖਰੀਦਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਨੂੰ ਰੋਕੋਗੇ? ਅਬ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਬੰਦ ਕਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਕਰੋਸਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ਿਪ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਉਂਦਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਪਾਬੰਦੀ ਲੱਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਜੀ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਲਿਖਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਤੋੜੇ ਜਾਣ। ਸਰਕਾਰ ਜਿਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਉਸਨੂੰ ਵੇਚਦੇ ਨੇ, ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਖਰੀਦਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਲੈਟਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵਾਰਨਿੰਗ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਲਿਮਿਟ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ? ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਚਲਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਸਮਾਨ ਵੇਚਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ 48 ਘੰਟੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੋੜਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ ਉਹ ਸਾਰੇ ਤੋੜਾਂਗੇ, ਭੰਨਾਂਗੇ, ਉੱਥੋਂ ਉਤਾਰਾਂਗੇ। ਵਾਹ ਮੋਦੀ ਜੀ, ਵਾਹ ਵਾਹ। ਅਸੀਂ ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਲੈਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੈਨਿਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਚਾਹੇ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਸਸਤਾ ਹੋਵੇ, ਆਮ ਜਨਤਾ ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲਏਗੀ। ਦੇਖੋ ਯਾਰ, ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਨੂੰ ਵੇਚੇ, ਅਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਗ੍ਰਾਹਕ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਆਮ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਨੂੰ ਖਰੀਦੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੇਕ ਇਨ ਇੰਡੀਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ, ਅਤੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਕੋਈ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਅਤੇ ਉਹ 150 ਰੁਪਏ ਦਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ 10-15 ਹਜ਼ਾਰ 20 ਹਜ਼ਾਰ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਕਮਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਲਊਗਾ ਨਾ ਜਿਹੜੀ 150 ਦੀ ਵਿਕ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਗ੍ਰਾਹਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੋਊਗੀ ਅਤੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਰੱਖਣੀ ਪਊਗੀ ਨਾ। ਇੱਕ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਇੰਡੀਅਨ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਵੇਚ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਦੂਜਾ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 150 ਰੁਪਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਮ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਵੇਚ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਗ੍ਰਾਹਕ ਤਾਂ 150 ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਜਾਊਗਾ, ਉਹ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਜਾਊਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੇਕ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਸਮਾਨ ਵੇਚ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਕ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਸਮਾਨ ਵੇਚੂਗਾ ਉਸ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਦੀ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ ਤਾਂ ਹੋਜੂਗੀ ਬੰਦ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਆ ਸਰਕਾਰ ਦੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰ ਸਸਤੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਥੇ ਉਪਲਬਧ ਕਰਾਈਆਂ ਜਾਣ। ਇਹ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਆ, ਇਹ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਆ ਵੀ ਛੋਟੇ ਕਾਰਖਾਨੇ ਵੱਡੇ ਕਾਰਖਾਨੇ ਲਾਏ ਜਾਣ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਸਤੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਈਆਂ ਜਾਣ। ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਇੱਕਦਮ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਬੈਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬੈਨ
बैन करोगे यार, जिहड़े माइक दे विच तुसीं बोल रहे हो ये माइक भी चाइना का ही हो सकता है, जिहड़े कैमरे दे विच तुहाडी वीडियो बन रही है ये कैमरा भी चाइना का हो सकता है, किहड़ी किहड़ी चीज़ नूं तुसीं बैन करोगे, ये सब कुछ हौली हौली होगा, एकदम नहीं होण लग्या। ते नाले जिहड़ा आह बॉयकॉट चाइना चल रहा है, यह सिर्फ एक दो महीने ही चलूगा, यह पहला भी चलिया सी, थोड़ा टाइम तक रहिंदा है फिर बंद हो जाता है, फिर तुहानूं आह लोग किते भी लभणे जिहड़े बॉयकॉट चाइना दा जिन्हां ने रट्टा लाया होया। हुण जदों IPL स्टार्ट होगा तां सारे लोगों ने सवेर तो लैके शाम तक TV दे अगे बैठे रहना तां IPL दे मैच देखी जाने ने। थोड़ी जानकारी लिए दस देवां कि जिहड़ा IPL उसनूं स्पोंसर भी Vivo कंपनी करदी है, जिहड़ी कि चाइना दी है। BCCI ने साफ लफ्ज़ां दे विच सरकार नूं कह दित्ता है कि IPL नूं स्पोंसर तां Vivo ही करूगी, तुसीं जो करना कर लो। देखो ये बिल्कुल सही गल है, चाइना दे समान बड़ा सस्ता मिलदा। मैं तुहानूं दसदा कि चाइना दा समान इन्ना सस्ता क्यों हुंदा है। चाइना इतने सस्ते में कैसे प्रोडक्ट्स बना पाता है कि वो डंपिंग कर पाए? इसका सिंपल आंसर है दोस्तों, चाइनीज गवर्नमेंट सपोर्ट करती है डंपिंग करने में। चाइनीज गवर्नमेंट एक्सपोर्ट सब्सिडीज देती है कंपनीज को कि अगर आप अपने प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करोगे बाकी कंट्रीज में, हम आपको सब्सिडीज देंगे, हम आपको पैसे। सो यह रीजन है कि चाइना का सामान सस्ता होंगे क्योंकि उन्होंने गवर्नमेंट उन्होंने सपोर्ट कर दिया, उन्होंने पैसे दें, उन्होंने सबसिडी दें। पर इंडिया के लिए होंगे, इंडिया के लिए होंगे बिल्कुल ही उल्ट, इतने चलती है करप्शन। जे कोई बिजनेसमैन अपना बिजनेस शुरू करना चाहता, वह कोई प्रोडक्ट बनाने की फैक्ट्री लगाना चाहता, अपना काम शुरू करना चाहता, सब तो पहला बिजनेस तो बाद में स्टार्ट होता, सब तो पहला उसको रिश्वत देनी पैदी है। ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है, ये बहन चोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादर चोद के बच्चे। ते रिश्वत दे के जे वो अपना काम स्टार्ट कर भी लैंदा है तो फिर हरेक अफसर महीने की महीने फीस बननी होती है, तो यह रिश्वतखोर इतने ही नहीं रुकते। इस तो बाद फिर कदे दिवाली आ जाती है, कदे नवा साल आ जाता, कदे किहड़ा त्यौहार आ जाता है, फिर इन्हों पैसे चढ़ाने पैंदे ने, तो फिर यह बिजनेसमैन इन्हें रिश्वतखोर जिन्हें रिश्वत दित्तियां ने उसका घाटा पूरा करने के लिए अपने प्रोडक्ट को करते हैं महंगा, तो वह समान इंडिया का जो बनया हुआ समान है वह समान महंगा बिकता है। सो दुकाना तोड़न के नाल समान तोड़न के नाल कुछ नहीं होना, सब तो पहला मेक इन इंडिया का नारा लगाओ, बायकॉट चाइना की जगह। जे मोर्चा खोलना है तो सरकार के खिलाफ खोलो, कार ते प्रेशर बनाओ, तो करप्शन खत्म होगी, ज़्यादा तो ज़्यादा समान इंडिया के बनूगा, बिजनेसमैन छूट दी जाऊगी, सरकार इस सपोर्ट करेगी, तो आप चाइना टैकल कर सकते हैं। समान नहीं बचना, खुद थोड़े हाथों से या थोड़े साथियों के को चाइना के मोबाइल आ, जो तुम चाइना के मोबाइल नहीं छड़ रहे, लोग कितना छड़नगे? देखो अज असी थोनू यही थोड़े कैमरे के अगे जेड़ा साढ़े ये बिच अज जिदा के टिकटॉक है उन्होंने असं डिलीट कर रहे हैं। मैं परसनली चाहता कि चाइनीज सारिया जिन्या भी एप्स ने यह बंद हो जाने चाहिए ने, पर इन्हों बंद करने तो पहला सरकार इन्हों के अल्टरनेटिव तैयार करने चाहिए ने, मेक इन इंडिया एप्स बनाने चाहिए जो कि इंडिया के ही बनिया होन, इन्हें एप्स वगू ही काम कर, क्योंकि यार टिकटॉक ही है। हूँ देखो टिकटॉक के उपर जिमें कि बहुत सारे मुंडे कुछ वीडियोज़ बनाते हैं, वह पेड प्रमोशन करते हैं, तो वह पैसे कमाते हैं। इंडिया के पहली बेरोजगारी इन्नी है, जब टिकटॉक वगैरह होर एप्स बंद हो गया तो उन्होंने की होगा? तो टिकटॉक पर तुम्हें देखिए कि बहुत सारे गरीब लोग उठ के काफ़ी अगे बढ़े ने, जिमें कि वह कुड़ी है नूरी है या कोई होर है, कोई गरीब घर के मुंडे कुड़ी अगे बढ़ते हैं, उन्होंने की बनूगा? सो इन्हों एप्स बंद करने तो पहला अल्टरनेटिव तैयार होने चाहिए ने, जो कि इन्ह एप्स के वागू ही काम कर, फिर इन्ह एप्स बंद करना चाहिए। हम सरकार कहती है कि Paytm की वरतों ज़्यादा करो, तो जी कैश ट्रांजैक्शन है उसको घट करो। Paytm के चाइना का 1700 करोड़ रुपया लग्या होया, इस तो इलावा Zomato OLX है ओला है, ये सारिया कंपनिया ने, इस दे विच भी चाइना का मोटा पैसा लग्या होया। ये सारिया कंपनियां नूं तुसीं एकदम किवें बंद कर दोगे? टैक्निकली पॉसीबल नहीं है कि एकदम सब कुछ हो जाए, यह सब कुछ हौली हौली होगा। इस तरह जिवें कि सरकार ने बगैर किसी प्लैनिंग तो लॉकडाउन करता सी, लॉकडाउन करन तो बाद किन्ने जने बेरोजगार हो गए, कई लोग डिप्रैशन दे विच चले गए, काफ़ी लोगों ने सुसाइड किया, किन्ने मजदूर बेरोजगार हो गए, तो थोनों पता है कि मजदूरों की की बीती है। ऐप्स नूं बंद कर दिता जाऊगा, या जिहड़े आह मोबाइल बेचते हैं दुकानदार चाइनीज़ मोबाइल बेचते हैं, उन्होंने जाकर तोड़ भन्न की जाऊगी, तो यार बेरोजगारी बढ़ूगी, लोग डिप्रैशन जाएंगे, अपने ही देश का नुकसान होगा। तो बेसिकली मेरे कहने का मतलब यह है कि यह सब कुछ एकदम नहीं होने लग्या, यह हौली हौली होगा। सो अपन चीज़ों ना तोड़ो, अपना नुकसान आप ना करो। सो दोस्तों आज की वीडियो के बस इन्ना ही, थोनू वीडियो किमें लगी, थोनू मेरा ओपीनियन किमें लग्या कमेंट करके जरूर दस्यो, तो थोड़ी इस बारे की राय वह भी जरूर दस्यो, तो इस वीडियो में लाइक करके वो तो वेयर करो ताकि लोगों थोड़ी जी अकल आए, तो चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता यार।